आज इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं मोबाइल चार्जर को रिपेयरिंग करके। वीडियो में बने रहें आप लोग। सबसे पहले हम चार्जर को ओपन करके देखते हैं प्रॉब्लम क्या है। इसमें प्रॉब्लम है लाइट ब्लिंकिंग प्रॉब्लम। देख पा रहे होंगे आप लोग, जैसे ही चार्ज लेने लाइट ब्लिंक कर रहा है बार बार। तो सबसे पहले हम इसमें देख रहे हैं कि आप लोग कैपेसिटर फूला हुआ है, तो पहले कैपेसिटर चेंज करके देखते हैं। अगर हो जाता है प्रॉब्लम तो ठीक है, नहीं तो दूसरा चीज़ चेंज करके देखना होगा। सबसे पहले कैपेसिटर को निकाल लेते हैं, उसके बाद दूसरे कैपेसिटर को लगाएंगे हम। इसमें लगा हुआ था 400 वोल्ट 10 UF। अगर इससे कम भी मिलेगा तो 450 वोल्ट और 4.7 UF हम लगाएंगे, काम तो कर देगा। ऊपर नीचे वोल्ट थोड़ा रहने से भी काम चलेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, और इसी तरह को वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप लोग देख पा रहे होंगे कि उसको लगाने के बाद पूरा चार्जर ठीक हो गया है। लाइट ब्लिंकिंग प्रॉब्लम ख़त्म हो गया है।